हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज हम कंप्यूटर के कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं जिसको हर कोई जो है वो सॉल्व नहीं कर सकता और जिसको सॉल्व करना बहुत ही मुश्किल होता है। ये जो है मैं कंप्यूटर कोर्स से अपने साथ तो लेकर जा रहा हूँ और ये उस कोर्स का पार्ट यानी एक पार्ट 1 है जो मैं अभी स्टार्ट करने वाला हूँ। इसमें आपको स्टेप बाय स्टेप अपने कंप्यूटर में जो भी प्रॉब्लम आते हैं उसको स्टेप बाय स्टेप आपको जो है वो समझाऊँगा। पार्ट 1 में एक किस्म का प्रॉब्लम होगा, फिर पार्ट 2 में दूसरा प्रॉब्लम होगा। जो बड़े बड़े प्रॉब्लम होते हैं जो पीछे में आते हैं और उनको हल करना जो है सॉल्व करना इंतहाई मुश्किल होता है। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने आप लोगों ने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जो काले बटन का आपको दिखाया जा रहा है नीचे, इसे दबाकर सब्सक्राइब करें और आल पर जो है चेक करें। तो दोस्तों, मैं आपका टाइम ज़ाया नहीं करूँगा और सिंपल जो मैं अपनी वीडियो स्टार्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों, कंप्यूटर में एक बड़ा जो आजकल का जो मसला होता है, हर किसी को फेस करना पड़ता है और काफ़ी मैंने भी काफ़ी फेस किया है। तो ये होता है कि जब हम एक विंडो इंस्टॉल कर लेते हैं तो विंडो में जो हमारा यहाँ पर लाउड स्पीकर यानी हमारा जो ये स्पीकर का जो ये आइकन यहाँ पर दिखाया दे रहा है, ये जो है यहाँ पर ऐसा होता है, यानी मेरा जो ये स्पीकर है अभी ये काम नहीं कर रहा। और इसी के साथ साथ यहाँ पर रेड क्रॉस भी लगा होता है, यानी ये इसमें हार्डवेयर नहीं लगा हुआ है। आपके पीसी में स्पीकर नहीं लगा है, यानी इंटरनल जो स्पीकर है वो नहीं लगा हुआ है। तो दोस्तों, हालांकि हमारे जो पीसी है उसके अंदर जो है वो स्पीकर लगा होता है, लेकिन यहाँ पर हमें शो नहीं होता और यहाँ पर जो है हमें ये ऑप्शन भी नहीं मिलता कि ये जो है इस तरह का होता है। ये यहाँ पर क्रॉस होता है, जब हम इसे दबाए तो एक डायग्नोस्टिक सेटिंग जो है वो सर्चिंग हो जाती है। तो दोस्तों, इस मसले को हल करने के लिए आपके पास जो है यहाँ पर फ्री सोल्यूशन है जिसके जरिए आप इसे जो है वो हल कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास जो है 3 ऑप्शन है जिसके मदद से हम जो है इस मसले को काफ़ी हद तक जो है वो यानी इन 3 ऑप्शन में आपको आप इन 3 मसलों में आपको जो एक मसला होगा तो इस 3 ऑप्शन से आप जो है वो मसला हल कर सकते हैं। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए जो है मैं अपनी वीडियो स्टार्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये जो आप वीडियो जो है आपको विंडो जो है वो इंस्टॉल कर लेते हो तो आपको ये क्रॉस दिखाया क्यों जाता है, यानी यहाँ पर ये क्रॉस होता क्यों है, इसलिए दोस्तों क्योंकि आपके पीसी में हार्डवेयर नहीं होता। अब आप लोग कहेंगे कि हार्डवेयर तो होता है, इसका भी मैं जो आप लोगों के लिए सोल्यूशन दूँगा, लेकिन फिलहाल मैं आपसे इस बात का सोल्यूशन दूँगा कि इसे अपने सॉल्व करना है। वो क्या होता है कि आपके पीसी में हार्डवेयर नहीं लगा होता है। जब आप इसे पीसी को ओपन कर लेते हो हार्डवेयर को और उसे देख लेते हो तो या तो आपका जो तार होता है वो सही तरीके से नहीं लगा हुआ तो होता है, और अगर होता भी है तो आपके पीसी में ड्राइवर नहीं होता। ठीक है, अब ये दूसरा जो मसला है ये ऑप्शन नंबर 2 तक चला गया। सही है कि आपके पीसी में हार्डवेयर नहीं, यानी हार्डवेयर तो होता है लेकिन सॉफ्टवेयर नहीं होता। आई मीन आपके पीसी में जो साउंड ड्राइवर है वो इंस्टॉल नहीं होता, और अगर इंस्टॉल भी होता है तो वो अपडेट करना होता है। तो दोस्तों, एक मसला ये हो गया कि आपके पीसी में हार्डवेयर नहीं है, आपको उसे लगाना है। अगर फिर भी लग गया है तो आपको क्या करना होता है, इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल का प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर डिवाइस मैनेजर में आना है। डिवाइस मैनेजर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा मैनेज में आने के बाद आपको डिवाइस मैनेजर में आना है। अगर आपके पीसी में हार्डवेयर लगा है तब, अगर आपके पीसी में यानी स्पीकर लगा है तो आपको डिवाइस मैनेजर में यहाँ पर आना है और यहाँ पर आपको अगर यहाँ पर आपको शो हो रहा है ऑडियो इनपुट एंड आउटपुट, तो इसका मतलब है कि आपके पीसी में ये जो है ये स्पीकर है, ये शो हो रहा है कि इसका मतलब है कि आपके पीसी में जो है हार्डवेयर भी है और सॉफ्टवेयर भी है, यानी आपके पीसी में ड्राइवर भी है और स्पीकर भी लगा हुआ है। बस आपने क्या करना है, यहाँ पर ऐसे क्लिक करना है, यहाँ पर अपडेट ड्राइवर सॉफ्टवेयर, इससे आपने क्लिक करना है। जैसा आप इससे क्लिक करें तो आपको 2 ऑप्शन मिल जाते हैं, ब्राउज माई कंप्यूटर पर ड्राइवर सॉफ्टवेयर, यानी मेरे इसी कंप्यूटर में जो सॉफ्टवेयर है मेरे कंप्यूटर के अंदर है, किसी फोल्डर में होगा तो उसमें आप जो है इंस्टॉल कर लीजिए। और उसके बाद जो ऑप्शन ये ऊपर वाले इसमें यह कि सर्च कर लीजिए, नेक्स्ट से जो मुझे डाउनलोड कर दीजिए, अपडेट कर लीजिए। तो यहाँ से आपको क्या करना है, अपडेट करना है। अब अगर ये ऑप्शन आपको दिखाई नहीं दे रहा है कि आप कह रहे हो यार मुझे तो डिवाइस मैनेजर में ये ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है, तो सिंपल आपने क्या करना है,
आपको वो जो ड्राइवर है उसे इंस्टॉल करना है। यानी आपको सबसे पहले आपको अपने यहाँ पर यह क्लिक करना है और फिर जो है यहाँ पर प्लेबैक डिवाइसेस में आना है। प्लेबैक डिवाइसेस में यहाँ पर आपको आपका स्पीकर जो है वो शो हो जाएगा। और अगर यहाँ पर शो नहीं होता तो इसका ये मतलब है कि आपका हार्डवेयर जो प्रॉपरली काम सही तरीके से नहीं कर रहा। अगर ये शो नहीं हो रहा, यानी अगर शो मैं आपको बता देता हूँ, अगर ये तो अगर आपको यही दिखा रहा है दोस्तों, तो इसका ये मतलब हुआ कि यानी जैसे कि अभी मैंने ऐसा कर दिया नो डिवाइस इंस्टॉल, यानी आपके पीसी में जो है साउंड डिवाइस जो है वो इंस्टॉल नहीं है। तो इसका यही मतलब है दोस्तों। तो आपने क्या करना है, जैसे अभी मैं जो स्टेप कर रहा हूँ इसी तरीके से आपने करना है। सबसे पहले आपने क्या करना है, आना है यहाँ पर, तो आपको प्रॉब्लम किस्म का यहाँ पर जो मैंने अभी क्लिक कर लिया है। अगर ये आपको यहाँ पर शो नहीं हो रहा, तो ये अगर आपको यहाँ पर ये शो नहीं हो रहा, तो जो स्टेप मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ वो आपको फॉलो करना है। आपको ये शो नहीं हो रहा, इसका मतलब है कि ये डिसेबल हो चुका है। फिर आपने क्या करना है कि आपने यहाँ आना है, जैसे कि मैंने अभी किया, और यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है, तो वो जो है अपनी एरर सोर्स करना स्टार्ट कर देगा। अब अगर ये शो होता है लेकिन आपका स्पीकर काम नहीं कर रहा, तो आपने इसे अपडेट करना है। अगर फिर भी आप क्या करें, यहाँ पर भी क्लिक कर लेते हो और फिर भी ये काम नहीं कर रहा, तो आपने क्रोम में जाना है, जो भी आपके पास ब्राउज़र हो, और फिर अपने साउंड ड्राइवर लेकर अपने कंप्यूटर से जो आपका